क्या आपने कभी इस कड़ी धूप में ऑमलेट बनाने की कोशिश करी है? वेल रिसेंटली इंडिया की कैपिटल दिल्ली ने गर्मी के मामले में नेशनल रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इसलिए मैंने सोचा क्यों ना इस तड़कती गर्मी में एक एक्सपेरिमेंट हो जाए। वेल सबसे पहले मैंने एक स्टील की प्लेट को लेकर कड़ी धूप में 30 मिनट के लिए रख दिया। अब जब तक ये प्लेट गर्म होती है तब तक आप सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड जैसे ही प्लेट गर्म हुई मैंने उसके ऊपर एक अंडा फेंक दिया। अब बस हमें थोड़ी देर इंतजार करना होगा। और पूरे 1.5 घंटे बाद जैसे ही मैंने छत पे जाके देखा, ऑमलेट 50% बन चुका था। इतनी ज्यादा गर्मी यार।